और लोवेस्ट वन का मतलब या तो मिनिमम बोल दीजिए, बट दिस इज सेट ऑफ रियल नंबर्स, तो व्हाट वी विल से, इट मे बी काउंटेबल, इट मे बी नॉट काउंटेबल। Hello everyone, welcome to Plutus IAS, and today we are here to discuss the topic of Riemann integral. As you know, everybody knows that Riemann integral is when you do have, this is your upper integral, this is your lower integral, and this is when upper integral of a function is equal to lower integral, then we do say the particular function is Riemann integral. But what is this? What is this upper integral? What is this lower integral? And why they should be equal to each other for being Riemann integral? We will discuss this into this lecture, and that would be clearing your lot of concepts. So let's see on the next page that what is, first of all, this upper or lower integral. This is the lower integral, and what is it? Supremum of LFP. First of all, we need to understand what is LFP. So LFP by definition is LFP. This is one of the lower sum. Lower sum with respect to partition. With respect to partition P of AB. So how you will find out the lower sum and why you are taking supremum of that, that we will see into this lecture. So what is lower sum? Let's understand that what is lower sum? Lower sum by definition is written as that if you do have an interval, say this is the interval AB, and what we need to do, we are taking a partition P. There is partition. What is partition? That you are subdividing the interval into some of the sub intervals, and for consideration of the generalization of the result, what we will do, we will subdivide this topic or this interval into n sub intervals. Say first one, this is x naught, then next point we will say that is x1, then there would be x2, and in the last we will be saying there is xn minus 1 and xn. So we are considering a partition. Partition is nothing but subdivision of the intervals into sub intervals that consist of the points x0, x1 and xn, and on the basis of this we will calculate our lower sum. So there is mention of this P. It means that with the change of this partition, the lower sum will change. Now we will see that how to calculate this one. So for this, what we require for the lower sum, we require the minimum element of each interval. Say this interval, this interval, this interval, and let that MR is what? Infimum of interval. Infimum of function fx at particular integral, that is xr minus 1 to xr. The meaning of this one is that mr is the mean infimum of this interval, infimum of the function over this interval, and then we require delta r. What is delta r? Delta r is length of the particular interval, that is length of the interval. और वो कैसे कैलकुलेट करते हैं? डू सब्ट्रैक्ट टू एलिमेंट, दैट वुड बी एक्स आर माइनस वन, दैट इज द लेंथ ऑफ द इंटरवल, दैट फाइनल पॉइंट से इनिशियल पॉइंट घटा दीजिए, आपके पास लेंथ आ जाएगी, एंड देन वी नो एलएफपी क्या होता है, एफपी, इट वुड बी समीशन ऑफ स्मॉल एम आर इंटू डेल्टा आर. सो ये क्या है, सभी जो इनिशियल पॉइंट है, जो मीन इनफिमम पॉइंट है, उनको मल्टीप्लाई कर दिया डेल्टा आर से, यू आर गेटिंग दिस वन. बट यही तो समझना है, यहाँ से एलएफपी कैसे बन गया, उसके लिए थोड़ा देखते हैं ऑन द ग्राफिकल नोट.
let me draw one of the graph and then we'll see. We are trying to draw this interval. Integral is nothing but you are calculating the area of the function between the given points. Wahi kar rahe hote hain. So, ab dekhte hain. Dekho, apne paas interval kya tha? A to B. See, this is the interval and we have divided this interval into n sub-interval. So, they say this is equal to x naught. Then there would be x1 somewhere here. There is x2 somewhere here. And so on, we will have xn minus 1 and the last one is xn. अब क्या करना है इन सब से जब आप ये फंक्शन है आपके पास मान लीजिए कि दिस इज एनी फंक्शन एफ एक्स सो एफ एक्स की वैल्यू देयर वुड बी समथिंग एट एक्स नोट देयर वुड बी समथिंग एट एक्स वन देयर वुड बी समथिंग एट एक्स टू एंड सो ऑन देयर वुड बी समथिंग एट एक्स एन सो लेट मी ड्रॉ दीज लाइन्स एंड दिस इज द वन Then there would be this line. Then we do have this one. And in last, we have one line here. And we'll draw the last one as well. This would be straight. And let's assume that they are straight. Now, practically, the meaning of LFP, I'll be explaining that what is the meaning, practical meaning. हम क्या कर रहे हैं? This is the interval और हमारे पास कहीं interval XR आएगा. R minus 1 और XR, ये भी हमने देखा. और इन दोनों पे जो function की value थी, उन्हीं का summation किया. तो function की value, that is the measurement. The function's value FY और FX जो होता है, सो मान लो ये इंटरवल है आपका पहले वाला इन द फर्स्ट इंटरवल हमने एम आर बोला है एम आर इज इन्फिमम ऑफ एक्स आर माइनस वन टू एक्स आर दैट मीन्स ये यहाँ से किस कहीं ना कहीं फंक्शन का ही है इसी इंटरवल पे सो फंक्शन की कोई वैल्यू होगी एंड लेट्स अज्यूम कि वो यहाँ पे यहाँ देख के भी पता चल रहा है कि देयर वुड बी समवेयर एम आर और दिस इज द मिनिमम वैल्यू तो ये हो सकता है एम आर हो हमारा और इसको मल्टीप्लाई किससे करना है वी नीड टू मल्टीप्लाई दिस बाय एम आर फर्स्ट इंटरवल में एम वन हो जाएगा और इस इंटरवल की लेंथ से अब छोड़ दीजिए नहीं पता हमें क्या इन्फिमम है क्या मिनिमम है क्या कुछ हो रहा है आपके पास दो डायमेंशन है और दोनों का प्रोडक्ट कर रहे हो क्या मिलता है लेंथ इंटू ब्रेथ एरिया मिल जाएगा सो यू आर गेटिंग दिस एरिया हमारे पास ये मिल गया ठीक है एम वन डेल्टा वन इज area of this first this rectangle similarly agar aap xr minus xr kar rahe ho so this minimum value is this one na it seems it is here so that is what mr minus mr aur yahan se kya hai this is delta r so is time area aapke paas ye aa raha hai so aapko integration mein pura area chahiye jo us curve ke niche aa raha hai but what you are getting You are getting these areas. अगर मैं फिर से यहाँ से करूँगी this is the length, this is the breadth. Length into breadth करने पर you will be getting this area. Similarly, XR, MR is this one. This is the length, this is the breadth. इन दोनों का multiply करेंगे we will be getting this area. और यही अगर बाकी lines में मैं draw करती जाऊँ तो every time what I will be getting? These areas. But can you see this area? एक्चुअल एरिया तो ऊपर वाली लाइन से आना चाहिए ना उसके नीचे का जितना एरिया है वी वॉन्ट टू कवर दैट बट दिस इज रिमेनिंग सिमिलरली हेयर दिस वन इज रिमेनिंग दिस इज रिमेनिंग ये भी रह रहा है ये भी रह रहा है ये भी रह रहा है सो वी आर गेटिंग अप्रोक्सीमेट एरिया वी आर नॉट गेटिंग एग्जैक्ट एरिया एग्जैक्ट करने के लिए क्या करेंगे ठीक है कि पार्टीशन करने के बाद इतना हो गया तो अपना ये एरिया है थोड़ा और पार्टीशन करके देखते हैं दैट मीन्स हम ट्राई करेंगे अब नंबर ऑफ सब इंटरवल्स थोड़े बढ़ा दिए जाएं बढ़ा देंगे तो ये रेक्टेंगल्स अपने थोड़े और छोटे हो जाएंगे लेट्स ड्रॉ अब मैं रेड कलर यूज कर लेती हूँ टू इंक्रीज द पार्टीशन एक एक और कर देते हैं इनके बीच में कि हमारे पास अच्छे से पता चल जाए
एक यहां भी कर लेते हैं। ओके, सो व्हाट वी हैव डन, वी हैव पार्टीशन द पार्टीशन फर्दर, और उसको क्या बोलते हैं, रिफाइनमेंट ऑफ द पार्टीशन, पार्टीशन को और रिफाइन कर दिया। अब अपने पास एरिया कौन सा आएगा, वी नीड टू टेक मिनिमम वैल्यूज ना, एलएफपी में मिनिमम वैल्यूज लेते हैं। तो अपने पास एक्स्ट्रा एरिया जो आएगा, लेट मी यूज दिस ब्लू कलर, यू विल बी गेटिंग। अब आपके पास एरिया आ रहा है यहाँ मिनिमम, इसमें तो यही है, बट दिस इन मिनिमम हैज इंक्रीज्ड, एंड हेयर ऑल्सो वी हैव गोट दिस वन एरिया, तो दिस एरिया मैक्सिमम दैट वुड इंक्रीज की, यहाँ तक तो था ही और ये तो यहाँ पूरा ही कवर कर गया। अब यहाँ भी पार्टीशन किया है, सो दिस वुड बी देयर एंड देन दिस वुड बी देयर, और फिर यहाँ से इंक्रीज करके वी आर गेटिंग दिस वन। सी दिस टाइम व्हाट वी आर गेटिंग दिस एरिया एज वेल दिस एरिया। अब अपने पास ये एक्स्ट्रा एरिया बन गया, यहाँ से भी ये एक्स्ट्रा एरिया इंक्लूड हो गया, देन वी आर गेटिंग दिस वन एज एक्स्ट्रा, एंड व्हाट वी कैन ऑब्जर्व दैट विद रिफाइनमेंट ऑफ द पार्टीशन द एरिया इज इंक्रीजिंग, और इन अदर वर्ड्स वी कैन से that with the refinement of the partition you are getting more close to the actual area, and that is in this way what we will be doing, we will keep on refining the partition, and with respect to each partition we will find out the lower sum. ये क्या होता है, lower sum जो कहाँ था, LFP पहले interval का m1 delta 1 m2 delta 2 and so on up to m2 mr delta r, और फिर r पे summation लगा देंगे, mn delta n बोल दो last वाला, and this is summation r is equal to 1 to n mr delta r, so that is lower sum, and with respect to change of partition you are getting different lower sum. So what we will do, we will make a set of all these lower sums. क्या किया, सभी के lower sums का set बना लिया, and आउट ऑफ दिस सेट जो सबसे ज्यादा एरिया कवर करेगा वो ले लेंगे। सबसे ज्यादा एरिया कवर करने का मतलब व्हाट यू रिक्वायर सुप्रीमम ऑफ दैट, सबसे ज्यादा का मतलब तो मैक्सिमम ना, जो मैक्सिमम करेगा, और अगर आपके पास फाइनाइट सेट है तो मैक्सिमम इज इक्वल टू सुप्रीमम, सो यू आर गेटिंग द सुप्रीमम, एंड दैट इज व्हाई आपको क्या चाहिए, यू आर मेकिंग ए सेट ऑफ दिस वन। हाउ यू विल राइट दैट सेट, एल एफ पी, वेयर कीप ऑन चेंजिंग द पार्टीशन पी, that P is a partition of interval AB, और जैसे ही आपने इस interval के ये set बनाया, उस set में भी हमें क्या चाहिए, maximum चाहिए, so we will do what, we will take supremum of this one and you get supremum, तो ये क्या बन गया, it is approaching the main area but from which side, from the lower side, अगर ये लोअर साइड से अप्रोच कर रहा है मेन एरिया को, दैट मीन्स व्हाट इज दिस, दिस इज द लोअर सम, एंड हेंस दिस इज द डेफिनेशन फॉर लोअर सम एफ ऑफ डी एक्स, एंड लोअर सम की रिप्रेजेंटेशन और यू कैन से नोटेशन के लिए नीचे बार लगा देते हैं, दैट दिस टाइम यू आर अप्रोचिंग फ्रॉम द लोअर साइड। सिमिलरली अपर सम निकालने के लिए, दिस इज द लोअर इंटीग्रल ना, ये हमने किया, दिस इज लोअर इंटीग्रल, नाउ वी विल टॉक अबाउट अपर इंटीग्रल। अपर इंटीग्रल में क्या करेंगे, अब हम मैक्सिमम वैल्यूज लेके एरिया कवर करने की कोशिश करते हैं कि फिर क्या होता है। सो लेट्स सी, मान लो कि एम आई, जहां यहाँ पे हमने स्मॉल एम आर माना, वहीं लेट कैपिटल एम आर इज व्हाट, सुप्रीमम ऑफ द फंक्शन इन द पर्टिकुलर इंटीग्रल एक्स आर माइनस वन टू एक्स आर, this is supremum of this interval, and if it is supremum that means it is the maximum value of the function into that interval. Now let's go back to our graph, and here maximum, they see these, abhi red wali lines ek bar ke liye bhul jaiye, jo hamara actual format tha wahi chalte hain. Actual format mein you had only white lines and this green one is for the particular integral. So, वहां हम मैक्सिमम वैल्यूज लेके पहले क्या करने की कोशिश करेंगे, विल ट्राई टू मेक द अगेन द सेम थिंग, सो मैक्सिमम वैल्यू इज दिस वन, और यहाँ से कैपिटल m1 को मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ डेल्टा 1 से, सो दिस इज योर लेंथ, दिस इज योर ब्रेथ, दोनों को मल्टीप्लाई करने पर हमें क्या मिलेगा,
द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल. सिमिलरली अगर यहाँ बात करें तो दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू ना, और फिर एरिया मिल जाएगा इस रेक्टेंगल का. अगर इधर बात करनी है तो दिस इज द मैक्सिमम, यहाँ से दैट दिस इज द मैक्सिमम, एंड मैक्सिमम ऑफ दिस इंटरवल इज दिस वन. सिमिलरली द मैक्सिमम हियर वी विल हैव दिस वन एंड दिस वन. बट वट इज द इश्यू आउट हियर, जैसे ही आपने मैक्सिमम एरिया कैलकुलेट करके लिखा, आपके पास क्या आ जाएगा? यू एफ पी. लेट मी राइट इट हियर. यू एफ पी आ रहा है. एंड वट इज दैट? समेशन ऑफ कैपिटल एम आर इंटू डेल्टा आर, आर रन्स फ्रॉम 1 टू एन. बट क्या ये एक्चुअल एरिया है जो हमें चाहिए? नहीं, इट इंक्लूड समथिंग एक्स्ट्रा. एंड विच पॉइंट इज एक्स्ट्रा? दिस एरिया इज एक्स्ट्रा, दिस वन इज एक्स्ट्रा. इंटू नेक्स्ट ग्राफ वी डू हैव दिस रीजन एक्स्ट्रा, देन दिस वन, एंड दीज आर एक्स्ट्रा वन. बट वट वी रिक्वायर? वी रिक्वायर द एक्चुअल वन. तो उसके लिए फिर से क्या करेंगे? अगेन वी विल रिफाइन द पार्टीशन. रिफाइनमेंट कर लो. अब रिफाइनमेंट मान ली हमने रेड लाइन से कर दी है, तो रेड लाइन वालों को थोड़ा ऊपर कर देते हैं. दिस इज द रिफाइंड पार्टीशन, ये तो ऊपर तक था ही. देन वी डू हैव दिस वन एंड दिस वन, दिस वन, और फिर से एरिया निकालेंगे. नाउ इन दिस इंटरवल व्हाट वी डू हैव, दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू अप टू हियर ना. ऊपर तो मैक्सिमम एरिया है, सो वी गॉट दिस रेक्टेंगल एंड हियर दिस वन. देन इन दिस रीजन व्हाट वी डू हैव, दिस वन एंड दिस साइड, ठीक है. एंड इनटू दिस वन अप टू हियर वी नीड टू कैलकुलेट दिस, एंड यहाँ पे यहाँ तक. सो जो एक्स्ट्रा आ रहा था अपने पास, अब कुछ कम एक्स्ट्रा आएगा. क्या मतलब? हमने एक्सक्लूड कर दिया है यहाँ से. दिस रीजन हैज बीन एक्सक्लूडेड, राइट? दिस हैज बीन एक्सक्लूडेड, इसके ऊपर वाला. फिर यहाँ से मैक्सिमम जो था ये भी एक्सक्लूड हो गया रेड लाइन से. ऊपर वाला और इसको अप्रोच करने लग गई ना, और सिमिलरली ये एक्सक्लूड कर रहा है. सो पहले बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आ रहा था, अब थोड़ा कम एक्स्ट्रा आ रहा है. एंड व्हाट डज दैट मीन? दैट विद एवरी रिफाइनमेंट यू आर गेटिंग मोर क्लोज टू द एक्चुअल वन, एंड दिस टाइम फ्रॉम द अपर साइड. दैट मीन्स अब क्या करेंगे? विद एवरी पार्टीशन दिस यू एफ पी वुड बी डिक्रीजिंग, एंड डिक्रीज होने में भी हमें कौन सा चाहिए? सबसे कम वाला. तो सभी यू एफ पीज का बनाएंगे एक सेट. लेट्स राइट दिस वे दैट यू एफ पी वेयर पी इज, I think this must be visible. P is a partition of A comma B. So we have made a set which is the set of all the UFPs. और हमें इनमें से क्या चाहिए for the actual one? The lowest one. और lowest one का मतलब या तो मिनिमम बोल दीजिए, बट दिस इज सेट ऑफ रियल नंबर्स. तो व्हाट वी विल से, इट मे बी काउंटेबल, इट मे बी नॉट काउंटेबल. देन वी विल टेक फॉर द सेफेस्ट साइड दैट वी रिक्वायर इट्स इनफीमम. इनमें सबसे क्या चाहिए? छोटा. एंड दैट इनफीमम निकालने से आपको क्या मिल जाएगा? दैट यू वुड बी गेटिंग अपर सम, अपर इंटीग्रल. एंड नाउ यू आर अप्रोचिंग इट फ्रॉम द अपर साइड, दैट इज वाई द नेम इज सो. And notation would be a to b bar f dx. But आपको अपर सम मिल गया, आपको लोअर सम, और आपको अपर इंटीग्रल भी मिल गया है, लोअर इंटीग्रल भी मिल गया है. बट हमें तो रीमान इंटीग्रल दिखाना है ना. तो रीमान इंटीग्रेबल इंटीग्रल फंक्शन कब होगा? When your upper integral is equal to lower integral. That means नीचे से आप अप्रोच करते जाइए, और ऊपर से अप्रोच करके जब आप एक्चुअल रीजन के साइड पहुंच जाएंगे, देन वी विल से दैट द फंक्शन इज रीमान इंटीग्रल. एंड देन वी विल हैव दिस कंडीशन दैट ए टू बी बार एफ डी एक्स इट शुड बी इक्वल टू ए बार टू बी एफ डी एक्स. एंड टू कीप दिस सेपरेट दैट द फंक्शन इज रीमान इंटीग्रल, वी विल रिमूव बार फ्रॉम अपर एज वेल एज lower one. If all of them, both of them are equal, then we will say the function is Riemann integral. And how you write that? F belong to this way, Riemann integral. And that's it. That with this we will be ending this lecture, and keep connected, be connected for more lectures like this. Thank you.